हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि बी ट्रिपल एस सी का टाइपिंग एग्ज़ाम कुछ शिफ्ट्स का हो गया है और मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे बताया है कि उसमें किस तरह का पैटर्न यूज़ किया गया है। तो मैं आपको ये वेबसाइट बता रहा हूँ जिसमें आप प्रैक्टिस करके आपको जो एग्ज़ाम पे पैटर्न मिलेगा एग्जैक्ट वैसा ही है। इस पर टाइपिंग वेबसाइट का नाम है saurabtyping.com। इसको ओपन करने के बाद आप यहाँ पर लॉगिन करेंगे। अगर आपने अकाउंट क्रिएट कर लिया है तो यहाँ से डायरेक्टली लॉगिन करेंगे, अदरवाइज़ नहीं किया है तो यहाँ से क्लिक करके आप साइन अप कर सकते हैं। यहाँ पर डोंट हैव एन अकाउंट का दिया हुआ है। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे लॉगिन क्रिएट कर लिया है, तो मैं यहाँ पे लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ कैसे यहाँ पे करेंगे। मैं यहाँ पे मोबाइल पे कर रहा हूँ, बस आपको सिस्टम पे टाइप करना है। एक मिनट का रखता हूँ। पैराग्राफ 1 सेलेक्ट करता हूँ, इंग्लिश करता हूँ क्योंकि मोबाइल पे हिंदी नहीं हो पाएगी। आप डेस्कटॉप पे कीजिएगा इसको। देखिए यहाँ पर हाइलाइटर जैसा दिख रहा है, एग्जैक्ट हाइलाइटर आपको वहाँ पे भी दिखेगा। यहाँ पे लिखा और यहाँ पे टाइपिंग लेफ़्ट सारा कुछ यहाँ पे बता रहा है। हाइलाइटर करता हूँ जैसा कि हम उसको पोर्ट्रेट मोड पे करके देखते हैं तो ज़्यादा समझ में आएगा आपको। क्रिएट एडवांटेजेस, मैं यहाँ पे सजेशंस का यूज़ कर रहा हूँ जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। अभी गलत करूँगा तो यहाँ पर एक गलत आ जाएगा। ऐसे ही पूरा टाइपिंग होगा हिंदी और इंग्लिश पे भी। आप देख सकते हैं स्क्रॉल बार भी उस पर काम कर रहा है। आपको डायरेक्टली यहाँ पे ऐसे ही यूज़ करना है। ये वेबसाइट आपको बहुत हेल्प करेगी आपके एग्ज़ाम के लिए। एग्ज़ाम ज़्यादा दिन बचा नहीं है तो आप इसको यूज़ करिए। यहाँ पे फील्ड भी आपको बताएगा। ये वेबसाइट पूरी तरीके से फ्री है, इसकी कोई भी चार्ज नहीं लिया जा रहा है आपको। उस वेबसाइट का यूज़ करें। धन्यवाद।